छत्तीसगढ़ में कोरोना को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। अब सर्दी, खांसी, बुखार जैसे लक्षणों वालों की IHIP पोर्टल पर एंट्री अनिवार्य है। हेल्थ कमिश्नर डॉक्टर प्रियंका शुक्ला ने अस्पतालों में जरूरी दवाइयां और सेफ्टी किट्स तैयार रखने के निर्देश दिए गए हैं। निदानों के जरिए भी लक्षणों की निगरानी तेजी से की जा रही है। राज्य में अभी तक 3 कोविड केस मिले हैं। जरूरत पड़ने पर सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजे जाएंगे। डॉक्टर को खासकर ट्रेनिंग दी जा रही है और जनता को मास्क लगाने की सलाह दी गई है। अगर आपको लक्षण दिखे तो तुरंत जांच करवाएं।